ये है महिंद्रा की स्कॉर्पियो क्लासिक। इसमें क्या दिक्कत आती है मैं आपको बता दूँ सबसे पहले। जब गाड़ी आपकी स्टार्ट होती है ना, तो ऐसे टक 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 ये नॉइस आती है। तो नॉइस जो हमें फाइंड आउट की, सबसे पहले हमें इंजेक्टर की नॉइस लगी, इंजेक्टर हमने न्यू रिप्लेस कर दिए। बट प्रॉब्लम जो वो कंसर्न मतलब सेम ही था। उसके बाद हम जब इंजन को हम ओवरऑल करने की तरफ सोच रहे थे, तो हमें फाइनली में जो प्रॉब्लम मिल गई ना, ये यहाँ पर देख पा रहे हैं आप। यहाँ पर हमने इसका टाइमिंग कवर उतारा हुआ है, और यहाँ पर एक देखो टाइमिंग चेन लगी हुई है। तो टाइमिंग चेन में ना हमें ये कुछ दिक्कत मिली है, ये देखो। ये कितना मतलब यहाँ पर लूज़ है नट, यहाँ पर देख पा रहे हैं कितना लूज़ है यहाँ पर। और जब गाड़ी आपकी स्टार्ट होती है ना, तो अगर ये लूजनेस देगी ना यहाँ पर, ये देखो, तो ये जब गाड़ी स्टार्ट होगी ना, ये जब चैन घूमेगी तो ये टक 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 की नॉइज़ करेगी। तो फिलहाल जो हमें ये प्रॉब्लम फाइंड आउट हुई है, उसके बाद हम गाड़ी को इसको ठीक करेंगे, गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, उसके बाद देखते हैं प्रॉब्लम सॉल्व आउट होती है कि नहीं।